ये वही ड्रोन है जिसने शाम, लीबिया, नागोर्नो कराबाख में अज़रबैजान और आर्मेनिया की जंग और हाल ही में यूक्रेन में भी अपनी सलाहियत को मनवाया है, बल्कि जंग का नक्शा ही बदल दिया है। इस वक्त तुर्की पाकिस्तान के साथ भी कई डिफेंस प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है, बल्कि तुर्की से अब तक की सबसे बड़ी मिलिट्री डील्स पाकिस्तान ने ही की हैं। नेवी के लिए 4 बहरी जहाज़ों से लेकर कान जैसे 5th जनरेशन फाइटर्स पाकिस्तान तुर्की के शाना बशाना खड़ा है। बहरहाल तुर्की आज दुनिया की ताकतवर तरीन मिलिट्री पावर्स में से एक है, लेकिन एक मिनट, इससे बड़ी पावर भी है तुर्की के पास।